चल मेरा मन में करे चॉकलेट है। हाँ जल्दी चल मैं खोल एक पीस खा ले। अरे तू पूरा केक खा ले लेकिन जल्दी कर। देख सारी चॉकलेट मैंने पाउंड डाल दी। चल साइड में मैं करूंगा इसको। ओए ये क्या सारी चॉकलेट जल गई। ये गोली जली हुई इसमें आ गया। ये क्यों हो गया हमारा केक क्यों नहीं आ गया? अरे बन जाएगा हम ये वाली चॉकलेट यूज कर सकते हैं जुगाड़ है पास। क्या यार लेकिन ये चॉकलेट ज्यादा बढ़िया होगी। अरे कोई बात नहीं अभी देख केक को पलटता हूं कितना बढ़िया लगेगा। ये देख ओए क्या आ गया इसी में रह गया। ओह ये क्या कर दिया तूने सारा केक खराब कर दिया। अरे खराब नहीं हुआ आधा आधा हो गया। ये वाला मेरा ये वाला तेरा। क्या यार कैसा केक बनाया तूने वैसे बनाना पड़ेगा क्या? अरे खाले ला तो मुझे मैं चॉकलेट खाता हूं। इससे बढ़िया लगा डैडी को बोल दे। हमें भी खाना है